आज बनाते हैं बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला रेस्टोरेंट स्टाइल कढ़ाई पनीर। उसके लिए पहले मैंने प्याज, शिमला मिर्च और पनीर को बटर में टोस्ट कर लिया। फिर एक पैन में ज़ीरा, एसोफोडेडा, हींग, सूखी वाली लाल मिर्च को डाल दिया, प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च की पेस्ट, फिर रूटीन मसाले। कढ़ाई मसाले के लिए यहाँ पे सूखा धनिया, जीरा और सूखी वाली मिर्च और काली मिर्च को भून के उसका पाउडर डाल दीजिए। फिर उसमें मैंने पूरी एक फ्रेश क्रीम या मलाई डाल सकते हैं। फिर पानी डाल दीजिए, कस्तूरी मेथी, नमक और भुने हुए सारे मसाले अच्छे से उबालिए। गर्म पानी डालिए, नो ठंडा पानी नहीं डालिए। तैयार है कढ़ाई पनीर। बटर नान के साथ सर्व कीजिए।